एक्सक्यूज मी, यस यू आर सो ब्यूटीफुल, क्या मुझे आपका नंबर मिल सकता है? सॉरी। अरे यार ये लफंगा कहीं मेरे पीछे भी ना पड़ जाए। एक काम करती हूँ, साइड से निकल जाती हूँ। रुको जरा, सबर करो। मेरी वीडियो को ऊपर मत करना, आज तुम्हारे घर खुशखबरी आएगी। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और जाते जाते कमेंट में जय। एक मिनट, इसने मुझे क्यों नहीं रोका? एक्सक्यूज मी, तुमने मुझे क्यों नहीं रोका? मुझसे पहले जो लड़की है उसे तो बोल रहे तो बहुत खूबसूरत है, उसका नंबर मांग रहे थे। क्यों, मैं खूबसूरत नहीं हूँ क्या? अरे हो आप तो। हाँ तो मेरा नंबर लिखो। अरे लाओ, मैं देती हूँ अपना नंबर। ये लो, ये है मेरा नंबर। मिला नंबर? हाँ।